दोस्तों आज हम रिपेयर करने वाले हैं इस 005 ब्लूटूथ स्पीकर को। लेकिन दोस्तों आज जो तरीका मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं उसका यूज करके आप किसी भी ब्लूटूथ स्पीकर को रिपेयर कर सकते हैं जिसमें ये फॉल्ट आया हो, फिर चाहे वो किसी भी कंपनी का स्पीकर हो। और इस टेक्निक को मैं इस तरीके से यूज करना बताऊंगा कि जिस व्यक्ति को इलेक्ट्रॉनिक्स की ज्यादा जानकारी ना भी हो वो भी इस काम को आसानी से कर सके। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन भी दबाइए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल अशोक टेक। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ये जो स्पीकर है ये है TG005 और इसमें प्रॉब्लम ये है कि ऑन तो हो रहा है लेकिन इसमें कोई साउंड नहीं है। ये देखिए, तो चलिए इसको मैं फटाफट से ओपन कर लेता हूं और फिर देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है और क्या उसका सॉल्यूशन है। ओके, ये ओपन हो गया। अब इसको एक बार ऑन करके देखते हैं। ये देखिए सर्किट ऑन हो गया लेकिन स्पीकर में कोई भी साउंड नहीं आया। दोस्तों इस तरह की फॉल्ट की मेरे पास कई कमेंट्स आती हैं, जैसे कि मेरा स्पीकर ऑन हो रहा है लेकिन उसमें कोई आवाज नहीं आ रही है, या मेरा स्पीकर कनेक्ट हो जाता है लेकिन उसमें सॉन्ग की आवाज नहीं आती। तो ये वीडियो उन सभी दोस्तों के लिए है। दोस्तों सभी चाइनीज ब्लूटूथ स्पीकर में भले ही सर्किट अलग अलग हो या आईसी के नंबर अलग अलग हो, पर ये सारे सर्किट एक ही प्रिंसिपल पर काम करते हैं। इसको और आसानी से समझने के लिए हम इस ब्लॉक डायग्राम को देखते हैं। सभी ब्लूटूथ स्पीकर में 3 सेक्शन होते हैं। एक होता है ब्लूटूथ सेक्शन, इसी में हमारा कंट्रोल सेक्शन भी होता है। तो जिन सर्किट में ऑन नहीं होने का फॉल्ट या ब्लूटूथ कनेक्ट नहीं होने का फॉल्ट होता है वो इसी सेक्शन से होता है। तो ये हो गया हमारा ब्लूटूथ सेक्शन। इसके बाद होता है ऑडियो सेक्शन, इसमें आती है हमारी ऑडियो एम्पलीफायर आईसी, चाहे वो 1 हो या 2 हो, और इसमें आता है ये स्पीकर। तो जितने भी साउंड से रिलेटेड फॉल्ट होते हैं, जैसे साउंड नहीं आना, आवाज फटी फटी आना, तो इस तरह के सभी फॉल्ट इस सेक्शन में होते हैं। और तीसरा सेक्शन होता है पावर सप्लाई सेक्शन, जिसमें आते हैं चार्जिंग सॉकेट, बैटरी और चार्जिंग सर्किट। तो बैटरी का चार्ज नहीं होना या किसी सेक्शन में सप्लाई नहीं पहुंचना या फिर स्पीकर के ऑन नहीं होने जैसे फॉल्ट इस सेक्शन की वजह से होते हैं। दोस्तों हम इस फॉल्ट को तभी ठीक कर पाएंगे जब हम पता कर सके कि फॉल्ट कहां पर है, तो किस सेक्शन का क्या काम है। मैंने ये इसीलिए बताया है क्योंकि इस नॉलेज के आधार पर आप ब्लूटूथ स्पीकर के किसी भी फॉल्ट को मिनटों में सॉल्व कर सकते हैं। और यही अशोका टेक चैनल का मकसद है कि इस चैनल पर मैं आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में नॉलेज को और बढ़ा सकूं। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा ही कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता रहेगा। तो दोस्तों अब आते हैं स्पीकर पर। देखिए स्पीकर ऑन हो रहा है तो इसका मतलब हमारा पावर सप्लाई सेक्शन तो ठीक है, कंट्रोल आईसी भी वर्क कर रही है। तो एक बार हम इस स्पीकर को मोबाइल से कनेक्ट करके देख लेते हैं। ये कनेक्ट हो गया है। ये देखिए मैं इसे प्ले पॉज करके दिखाता हूं। ये देखिए, इसका मतलब इस सर्किट का ब्लूटूथ सेक्शन भी एकदम ठीक है। अब बचता है ऑडियो सेक्शन। ऑडियो सेक्शन में 2 पार्ट हैं, एक ये एम्पलीफायर आईसी और एक ये स्पीकर। तो पहले हम स्पीकर को ही चेक कर लेते हैं। ओके, स्पीकर पर हमें कंटिन्यूटी मिल रही है, इसका मतलब स्पीकर हमारा ठीक है। अब आईसी की सप्लाई चेक कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, आईसी पर बैटरी के वोल्टेज आ रहे हैं लेकिन फिर भी ये आईसी काम नहीं कर रही है, इसका मतलब ये आईसी खराब है। अब दोस्तों आपको ये आईसी तो मार्केट में मिलेगी नहीं, तो फिर इसका क्या सॉल्यूशन है। दोस्तों इसका एक सॉल्यूशन तो ये है कि हम इसका कंप्लीट सर्किट बोर्ड ही बदल दें, क्योंकि ये बोर्ड तो मार्केट में अवेलेबल है। इसे आप मेरे साइट से भी खरीद सकते हैं। इसमें 2 वर्जन अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप साइट पर विजिट करके देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसा सॉल्यूशन बताऊंगा कि आपको इस बोर्ड को चेंज ही नहीं करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें हम यूज करेंगे 8403 ऑडियो एम्पलीफायर मॉड्यूल। दोस्तों इसको लगाना बहुत ही आसान है। ये इसके सप्लाई कनेक्शन है, यहाँ पर हमें ऑडियो इन करना है और यहाँ पर स्पीकर के कनेक्शन जोड़ने हैं।
लेकिन दोस्तों इस मॉड्यूल को लगाने से पहले हमें इस खराब आईसी को निकालना होगा, क्योंकि खराब होने के बाद भी ये कुछ ना कुछ पावर तो जरूर कंज्यूम कर रही होगी और इसके लगे रहने से ऑडियो में किसी तरह का डिस्टरबेंस भी आ सकता है और अगर ये शॉर्ट हुई तो हो सकता है कि ऑडियो आए ही ना। लेकिन दोस्तों मैं जानता हूँ सभी के पास हॉट एयर गन नहीं होती, तो मैं आपको एक ऐसा तरीका बताता हूँ जिससे इस आईसी को निकाले बिना भी हमारा काम हो जाएगा। इसके लिए जिन जिन कनेक्शन की हमें इस मॉड्यूल के लिए जरूरत है उन प्रिंट से हम इस आईसी की पिनों को तोड़कर निकाल देंगे। सबसे पहले करते हैं इसके सप्लाई के कनेक्शन। दोस्तों इसके लिए इस आईसी का सर्किट डायग्राम आपके पास होना बहुत जरूरी है ताकि आपको ये पता रहे कि किस पिन का क्या यूज है। इसके लिए आप मेरे फेसबुक या इंस्टाग्राम पेज पर जा सकते हैं, वहां पर आपको सभी तरह के सर्किट डायग्राम आसानी से मिल जाएंगे। ओके, ये 1 नंबर पिन है इसकी सप्लाई पिन। तो इस पिन को हम पहले सोल्डरिंग आयरन से प्रिंट से हटाएंगे और फिर तोड़कर आईसी से निकाल देंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम स्पीकर का कनेक्टर यही यूज करना चाहते हैं, तो इसके प्रिंट भी खाली कर लेते हैं। देखिए इस आईसी के 8 और 9 नंबर पिन स्पीकर के लिए है, इनको भी तोड़कर निकाल देंगे। ये देखिए ऐसे। अब पहले हम सप्लाई के कनेक्शन जोड़ लेते हैं, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव। अब इनको मॉड्यूल पर जोड़ देंगे, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव। अब ऐसे ही स्पीकर कनेक्टर के कनेक्शन करने हैं। आप चाहे तो स्पीकर के कनेक्शन सीधे ही 8403 मॉड्यूल पर जोड़ सकते हैं, लेकिन यहां पर हम उसी कनेक्टर का यूज करेंगे जो पहले से लगा हुआ है। ओके, अब हमें करना है ऑडियो इन कनेक्शन। दोस्तों इस आईसी की 6 और 7 नंबर पिन ऑडियो इनपुट पिन है। तो पहले हम ये देख लेते हैं कि हमें किस पिन पर ऑडियो मिलेगा। हम मॉड्यूल के ऑडियो इनपुट पॉइंट पर एक वायर सोल्डर कर लेते हैं। अब सर्किट को ऑन करके और उसमें कोई सॉन्ग प्ले करके अब हम 6 और 7 दोनों पिनों पर इस वायर को टच करके देखेंगे कि किस पर साउंड आता है। बिल्कुल यहाँ पे साउंड आ रहा है, पॉजिटिव वाले पे साउंड आएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए। मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए सॉरी। ये देखिए 7 नंबर पिन पर हमें ऑडियो मिल रहा है, तो इस वायर को हम यहीं पर जोड़ देंगे। Bluetooth mode connected. ये देखिए दोस्तों, अब हमारा ये ब्लूटूथ स्पीकर एकदम बढ़िया वर्क कर रहा है। चलिए अब हम इसको फिट कर लेते हैं। Bluetooth mode connected.
दोस्तों ये सॉल्यूशन सिर्फ इस मॉडल के ब्लूटूथ स्पीकर के लिए नहीं है, आप इस टेक्निक को किसी भी ब्लूटूथ स्पीकर में यूज कर सकते हैं। इस वीडियो में जो भी पार्ट्स यूज किए गए हैं उनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप वहां से मंगवा सकते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल रहेगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा ही यूजफुल वीडियो मिलती रहेंगी। अच्छा दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।